हेलो एंड वेलकम टू BR46 ब्लॉग दोस्तों। और ये देखिए आज फिर हम एवरो का ऑयल ट्रीटमेंट यूज कर रहे हैं। और जैसा कि इसके बोतल पे मेंशन है, आपको दिखा देते हैं कि क्वांटिटी का 10% आपको यूज करना है। ठीक है, जितना आपका इंजन ऑयल रखता है गाड़ी में उसका 10% यूज करना है। तो अभी देखिए हम क्या कर रहे हैं कि ये हमारी जो KTM है, इसका साउंड आप सुन लो। अभी इसको वार्म अप कर रहे हैं क्योंकि कंपनी का कहना है कि ऑयल ट्रीटमेंट यूज करने से पहले आप वार्म अप कर ले इस इंजन को। तो इसमें क्या है कि थोड़ा सा अनइवन सा नॉइज़ आ रहा था और थोड़ा सा ऑयल बर्निंग का इशू भी आ रहा था, थोड़ा सा, मतलब कि ज़्यादा नहीं। और जैसा कि आपको ओडोमीटर में दिखाते हैं, रनिंग है इसका 21,782 किलोमीटर ओडो पे, और ये ओरिजिनल ओडो पे, मतलब कि लगभग 22,000 किलोमीटर का रनिंग है इस गाड़ी का। और साउंड आप सुन लो। तो अभी इसमें ऑयल ट्रीटमेंट हम लोग ऐड करने वाले हैं। और जैसा कि आपको दिख रहा होगा, ये हमारा ऑयल ट्रीटमेंट यहाँ पे रखा हुआ है। एब्रो का ऑयल ट्रीटमेंट अभी जो है ऑनलाइन डिलीवर हुआ है। तो अभी इसको हम लोग अपने गाड़ी में डालेंगे। और एक्चुअली क्या है कि उस गाड़ी का इंजन ऑयल का जो क्वांटिटी है इस बाइक का, ये हमारी RC जो है, इसका इंजन ऑयल का जो क्वांटिटी है वो 1250 ml है। तो लगभग इसमें हम 150 ml यूज करेंगे। और ये 150 ml इसलिए यूज करेंगे क्योंकि गाड़ी जो थोड़ा सा ऑयल बर्न की है ना, तो लगभग हमको लगता है कि 150 ml के आसपास ऑयल बर्न की है ये गाड़ी। तो इसमें ऑयल ट्रीटमेंट यूज करने से क्या होगा कि वो ऑयल जितना घटा है उसको भी मेंटेन कर लेगा। और ये करता क्या है कि इंजन में एक लेयर बना लेता है, पिस्टन रिंग पे, वेल्व ट्रेन पे, टाइमिंग चेन पे, केम शाफ्ट पे, क्रैंक शाफ्ट पे, वहाँ पर एक लेयर बना लेता है, काफ़ी चिकना सा लेयर बना लेता है। देखिए हमारे शशि के हाथ में लगा हुआ है, दिखाओ भाई कितना चिकना लेयर है। ये देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा चिकना लेयर है। तो ये क्या होता है ना कि हीट ऑयल में जैसे ही इसको डालते हैं तो ये मिल जाता है जाके, और हमारे पूरे इंजन ऑयल में जाके पूरे इंजन में सर्कुलेट हो जाता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इंजन में ढेर सारे मूविंग पार्ट्स होते हैं। ये सारे मूविंग पार्ट्स पे क्या करता है, जाके अपना एक लेयर बना देता है। और वो लेयर क्या करता है कि इंजन को स्मूथ रखने में मदद करता है और इंजन का लाइफ बढ़ा देता है। और अभी इसको हम लोग डालते हैं और आपको दिखा देते हैं कि अभी वार्म अप कर रहा है। और टेम्परेचर लगभग हाफ आ चुका है इस गाड़ी का, मतलब कि इंजन को जितना टेम्परेचर में होना चाहिए रनिंग के लिए लगभग उतना आ गया। अब इसको बंद करेंगे और इसमें ऑयल ट्रीटमेंट डालेंगे और फिर इसको रन करेंगे 2 मिनट के लिए। उसके बाद आपको दिखाएंगे कि साउंड में क्या इम्प्रूवमेंट आता है इस गाड़ी में।